बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर हूँ आपके साथ सिंध वेदर अपडेट के साथ, नई सिंध वेदर अपडेट के साथ। उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे और सिंध वेदर लाइव यूट्यूब चैनल की तरफ से सब मुसलमानों को और सब सब्सक्राइबर को दिल की गहराइयों से ईद उल अज़हा मुबारक हो। उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे और ईद की खुशियों में मगन होंगे। महकमे मौसमियात के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान सिंध के कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। मज़ीद वीडियो शुरू करने से पहले सिंध वेदर लाइव यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें। पिछले 24 घंटों के दौरान बिलखसूस कल मंगल के रोज़ जो तेज़ हवाएं चल रही थी सिंध के बेशतर इलाकों में, जिसमें मीरपुर खास, हैदराबाद, कराची, ठट्ठा बदीन के इलाकों पर, इसके अलावा सखर के इलाकों पर जो कल तेज़ समुद्री हवाएं चल रही थी उनमें आज वाज़ेह तौर पर कमी आई है और आज सिंध में कुछ दर्जा हरारत में इजाफा हुआ है। इस हद की एक ख़ास वजह यह है कि सिंध में एक बारिशों का नया सिलसिला आ रहा है, जिसके ज़रिए असर सिंध में अब ये हवाएँ बंद हो चुकी हैं। बारिशों का नया सिलसिला 23 जुलाई की शाम से सिंध के कुछ इलाकों को मुतासर करेगा, जो कि 26 जुलाई तक सिंध में जारी रहेगा। महकमे मौसमियात के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान सिंध के चंद मुकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है, जिसमें जैकबाबाद, सखर डिवीज़न, डहरकी, मीरपुर माथोलो, पनुआकल, कश्मोर और इसके गिरदोनहा में तेज़ हवाओं और चंद मुकामात पर शाम या रात के औकात में आज रात तक इम्कानात हैं बारिश के। इसके अलावा कराची, ठट्ठा बदीन से जावल के इलाकों में समुद्री बादलों से हल्की सी बूंदाबांदी का इम्कान है, जबकि कल जुमेरात के रोज़ भी सिंध के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा। ताहम इसी दौरान शाम या रात के दौरान सखर, जैकबाबाद, कश्मोर, डहरकी, मीरपुर माथोलो, पनुआकल, कश्मोर और इसके गिरदोनहा में तेज़ हवाओं और चंद मुकामात पर रात या शाम के दौरान चंद मुकामात पर हल्की सी बारिश का इम्कान है। इसके अलावा कराची, ठट्ठा बदीन के इलाकों पर समुद्री बादलों से हल्की सी बूंदाबांदी का इम्कान है। तो वेदर लवर, ये थी सिंध के मौसम की अगले 24 घंटों के दौरान ताज़ा तरीन अपडेट। सिंध वेदर लाइव यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें।